आज मैं दिखाने वाला हूँ गजब के 5 कारनामे जो कि आप देखते ही चौंक जाएंगे। नंबर 1 पर आती है करतार की मशीन, जो कि इन भाई साहब ने ऐसा ब्रेक मारा जो कि पीछे से स्टंट हो गया। नंबर 2 पर आता है महिंद्रा वाले भाई साहब, पता नहीं इन भाई साहब ने कहाँ से उतार रहे थे, लास्ट में तो ट्रॉली पलट गई। नंबर 3 पर आता है इन भाई साहब, जो कि इन भाई साहब ने ट्रैक्टर को ही पटड़ी पर चला दिया। आखिरकार ट्रैक्टर भी पटड़ी पर कामयाब हुआ। नंबर 3 पर आता है इन भाई साहब सोनालिका वाले, जो कि इन भाई साहब ने तो कीचड़ में स्टंट करवा दिया। नंबर 4 पर आता है महिंद्रा वाले भाई साहब, जो कि इन भाई साहब ने तो ऐसी हद कर दी जो कि पैर पे चल जाए तो आपको पता है क्या हादसा हो सकता है। नंबर 5 पर आता है स्वराज 855, जो कि इन भाई साहब ने तो स्टंट के दौरान इतनी रेस दी जो कि साइलेंसर से आग आने लग गई।